हेलो वीडियो। और गाइस आपको मेरी आवाज़ भी बड़ी मुश्किलों से आ रही है क्योंकि आंधी तूफान है वो पाकिस्तान पे। आप मौसम देख कर चेक कर सकते हैं। और ये मेरे साथ है मेरा एक छोटा दोस्त। क्या नाम है तुम्हारा? साइम नाम है इसका। गाइस ये देखे आंधी तूफान कितनी आई हुई है। गाइस मेरी आंखें मैं बता ही नहीं सकता कैसे मेरी आंखें फील कर रही है। मेरी आंखों में जई जा रही है और मैं भी थोड़ी आगे जाके मिलूँ क्योंकि पब्लिक प्लेस है और बाज़ार है। तो गाइस हम लोग रोड पे आ गए हैं। आप रोड का मौसम चेक करें। तो गाइस आपको मैं दिखाने जा रही है मौसम चेक करें। इतनी दिनों बाद वो देखें ज़रा आगे, वो देखें गाइस कैसे कैसे दरख्त ही लड़े हैं। इधर देख लो यार मौसम कैसे अच्छा यार। अच्छा है, मेरा मोबाइल उठ जाएगा। इतनी भी नहीं गाइस मेरी आवाज़ अगर आपको वो देखो, वो गाइस वो देखो, ओ भाई अरे गुड्डी चढ़ाने का तुम्हें गुड्डी की पड़ी हुई है। गाइस चेकआउट तो करें मौसम को। गाइस आज का व्लॉग मैंने बकरा मंडी का बनाना था लेकिन पता नहीं क्या करे, मौसम ख़राब हो गया। बकरा मंडी चले गए किसी और दिन। गाइस सच्ची में ना मोबाइल उठ जाए। तो गाइस इसी तरह मैं थोड़ी देर आगे जाके आपको व्लॉग शुरू कर दूँगा। और इसी तरह चलो गाइस मल्ली चलते हैं क्योंकि इधर बड़ा खौफनाक मौसम होया हुआ है। आवाज़ें आ रही है गाइस, ये पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ें छट रहे हैं। वो देखे गाइस इधर तो क्या हो रहा है। ओ शिट गाइस इतना आंधी आ रहा है। चलो गाइस अब मेरी आंखों में बहुत ज़्यादा जा रही है। आज बारिश का मौसम है, बहुत मज़ा आएगा आज व्लॉग बनाने में। मैंने इसलिए कैंप में व्लॉग निकाले थे। बड़े दिनों बाद मैं व्लॉग बनाऊंगा। इसी तरह आपको मैं थोड़ी देर बाद ही मिलता हूँ। ओ गाइस वो देखे वो गिर गई है ऊपर से। इतना तेज तूफान है, ऊपर लगी वो गिर गई है। अब मैंने आंखें और सहमी यार क्या हो रहा है, इतना तूफान क्यों आ रहा है। और ये भी गिर गया था। गाइस जूम आया हुआ वो गाइस वो देखे पंखा लोग उठा रहे हैं। गाइस अगर आप कह रहे क्या टाइम हो रहा है, अभी 4 भी नहीं हुए और इतना अंधेरा हो गया है। गाइस ये पता नहीं क्या हो रहा है, मौसम बहुत जल्दी चेंज होया है। बादल कुछ बता रहे हैं, तुम्हें क्या गैबी नमत है। वो गाइस बहुत तेज तूफान आया है, ये देखे। अरे गालियाँ नहीं निकालनी। गाइस मुझसे भी नहीं कुछ हो रहा, मेरी आंखें देगा। तो गाइस चले अब मैं व्लॉग एंड करूँ। मैं तो बस ये व्लॉग आपका मैंने बकरा मंडी का बनाया था लेकिन मैंने क्या आज मौसम खराब हो गया है इसलिए हम लोग बकरा मंडी नहीं जा सकते है ना सैमी। तो फिर इसी की तरह गाइस मैं आपको मतलब कि थोड़े अगले व्लॉग में मिलूँगा क्योंकि आज का मैंने आपको मौसम बता था कि कैसा होया क्योंकि मैंने व्लॉग बनाना था और मेरा व्लॉग अब कैंसिल हो गया है। अब मैं बकरा मंडी का व्लॉग बहुत जल्दी आएगा, फिर कल आएगा, फिर परसों, लेकिन कभी ना कभी तो आएगा। इसी की तरह आपसे नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। अरे यार इंडिया का फाइटर जेट तो नहीं आ गया? वो हो भी सकता है आ गया पता नहीं क्या हो रहा है गाइस। वो देखिए ऊपर शेड दिल्ली जा रही है और इतनी तेज़ हवा है कि मेरी आवाज़ भी अगर आ रही है तो फिर वो भाई बर्तन टूटे किसी है। गाइस अगर मेरी आपको आवाज़ भी आ रही है तो फिर मतलब कि